आम के बाग नज़र आ रहे हैं और सामने जो है एक केले का बाग नज़र आ रहा है। जब पानी ज़्यादा आता है तो इस तरफ छोड़ा जाता है। एक साल जब पानी ज़्यादा आ गया था, इंडिया ने शायद पानी ज़्यादा छोड़ दिया था, तो यहाँ पर काफ़ी मौतें हुई थी, ये मुझे याद है। काफ़ी गांव जो है वो डूब गए थे। बहुत ही जो है ना इन लोगों का हालत ख़राब हो गया था। इन्होंने मेहनत की है, यहाँ खेत लगाए हुए, उसके बावजूद भी पानी आ चुका है, उनके खेत वेत ख़त्म हो चुके हैं। ये देखिए कितना पानी आया है। ये शायद काफ़ी गहरा भी हो सकता है, वैसे तो नज़र आ रही है ज़मीन, लेकिन फिर भी आगे जा के ये और गहरा हो जाएगा।